एक बार रमेश कपड़ों के दुकान में सेल्समैन का काम कर रहा था। उसको वहाँ काम करते करीब 5 से 6 साल हो गए थे। उसने हिम्मत करके अपने मालिक के पास गया और बोला, सर मेरी सैलरी बढ़ा दो। मालिक बोला, अभी तो बढ़ाई थी तुम्हारी सैलरी 1 साल पहले। रमेश बोला, सर सैलरी बढ़े 1 साल हो गया। इतने में कपड़ा खरीदने एक लड़की आई और बोली, भैया एक शर्ट दिखा दो अच्छा सा। मालिक रमेश से बोला, जा मैडम को शर्ट दिखा। रमेश शर्ट दिखाने लग गया। 2-3 शर्ट देखने के बाद आखिरकार लड़की को एक शर्ट पसंद आ गई। इधर मालिक ने रमेश को बुलाया और बोला, ध्यान से सुन, अपने यहाँ सारी शर्ट 500 रुपए की है। अगर तूने 1 रुपए बिना कम किए शर्ट बेच दिया तो तेरी सैलरी बढ़ा दूंगा। रमेश ये सुनकर खुश हो गया और बोला, सर यही शर्ट अगर मैंने 1000 रुपए में बेच दिया तो क्या तू मेरी सैलरी डबल कर दोगे? मालिक बोला, अच्छा ठीक है डबल कर दूंगा। रमेश लड़की के पास गया और बोला, हाँ मैडम ये शर्ट आपको अच्छी लगी? लड़की बोली, हाँ भैया मुझे पसंद है। कितने की है? रमेश बोला, 3000। लड़की बोली, 3000 तो नहीं 300 दूंगी। रमेश फिर बोला, 2500। लड़की बोली, 500 दूंगी। फिर रमेश बोला, 2000। लड़की लास्ट में बोली, तुम्हारा ना हमारा 1000 फाइनल। समझ रहे हो?